जय किसान दोस्तों, आपका चैनल में स्वागत है। दोस्तों, अगर चाहत जुनून बन जाए तो नया होता ही है। ये अपने लिए अच्छा होता ही है, साथ ही औरों के लिए भी फायदेमंद होता है। दोस्तों, पिता और पुत्र की एक जोड़ी ने कुछ अलग करने की चाहत रखी। ऑस्ट्रेलिया के रहने वाले स्टुअर्ट और कैडर एंडरसन जो हैं, मधुमक्खी पालन और शहद उत्पादन के व्यवसाय से जुड़े हैं। जब उन्होंने इस व्यवसाय की शुरुआत की, इसके कुछ ही समय बाद इनको लगा कि इस क्षेत्र में और भी बेहतर कर सकते हैं। दोस्तों, इसी को ध्यान में रखते हुए उन्होंने हनी ऑन टाइप बीहाइव को डिजाइन किया। इसमें बिना हाथ लगाए शहद पाने की एक आधुनिक तकनीक है। दोस्तों, आइए हम इसी के बारे में बात करते हैं, लेकिन इससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो अवश्य कर दें। साथ ही साथ दोस्तों बेल आइकन की घंटी को जरूर दबाएं और दोस्तों लाइक व शेयर भी करें। दोस्तों, पारंपरिक बीहाइव यानी कि मौन ग्रह से अलग इस आधुनिक मौन ग्रह को व्यवसाय से जुड़े कई लोगों ने पसंद किया है। इससे मिलने वाले बेहतर उत्पादन और प्रक्रिया को सराहा गया है और यही वजह है कि कई देशों में इस खास मौन ग्रह की मांग बनी हुई है। अलग अलग देश के मधुमक्खी पालक इसका इस्तेमाल कर अच्छा मुनाफा कमा रहे हैं। दोस्तों, इस तरह की तकनीक कई देशों में सफल हो रही है और ये काफी बेहतर भी है। ऑस्ट्रेलिया से इसकी शुरुआत हुई और अब ये कई जगह चल रही है। दोस्तों, इसकी खासियत क्या है? इस खास और एडवांस मौन ग्रह को फ्लो हाइव का नाम दिया गया है। फ्लो हाइव में एक खास तकनीक का इस्तेमाल करते हुए इसे तैयार किया गया है। इसमें बिना मधुमक्खी को छेड़े ही आसानी से शहद पाया जा सकता है। शहद बनने के बाद वो स्वयं ही जार या उस बर्तन में इकट्ठा हो जाता है जिसे आपने वहां लगा रखा होता है। इस तरह उसको शहद पाने के लिए ज्यादा मेहनत नहीं करनी होती है। दोस्तों, आपको बता दें कि इसकी विशेषताओं और कम लागत में अच्छे मुनाफे को देखते हुए लगभग 50,000 से अधिक फ्लो हाइव दुनिया भर के 130 देशों में इस फ्लो हाइव का इस्तेमाल किया जा रहा है। दोस्तों, जहां तक इसके डिजाइन की बात है तो स्टुअर्ट और एंडरसन ने फ्लो हाइव को ऐसे शानदार तरीके से बनाया है कि मधुमक्खी पालन से जुड़े लोगों के काम करने के समय को बचाया जा सकता है। घंटों के काम को कुछ ही समय में किया जा सकता है। इस फ्लो हाइव में आपको नल जैसा सिस्टम मिलता है जिससे शहद निकलता है। आप इस टैप को ऑन और ऑफ भी कर सकते हैं। इस तरह जब आपको शहद चाहिए आप इसे खोल लें और या अपने मुताबिक के अनुसार जो है बंद कर सकते हैं। इस तरह मधुमक्खियों को किसी तरह की कोई क्षति नहीं पहुंचती है और शहद छत्ते से सीधे बाहर जार में आ जाता है। इस फ्लो हाइव को कहीं भी फिट किया जा सकता है। इसके डिजाइन की वजह से इसे कहीं भी स्थापित भी किया जा सकता है। समतल या उबड़ खाबड़ जमीन पर भी इसे आसानी से रखा जा सकता है। शहद तैयार होने के समय मधुमक्खी पालक जो है मौन ग्रह में एक हैंडल डालते हैं और उसे घुमा देते हैं, जिससे बाद में शहद निकलने की प्रक्रिया शुरू हो जाती है। शहद निकलने पर मधुमक्खियों को जब ये पता चलता है कि मधुकोश खाली हो चुका है तो वे फिर से अपने काम पर वापस लग जाती हैं। इस बॉक्स या मौन ग्रह में आपको एक ट्रे मिलती है जो बहुत उपयोगी है। इस ट्रे के जरिए पालक आसानी से कीटों को भी फंसा सकते हैं। इसमें आपको एक वेंटिलेशन नियंत्रण प्रणाली, एक उत्पादन शेल्फ और दोनों तरफ खिड़कियां भी मिलती हैं जिनसे आप मधुमक्खियों को भी देख सकते हैं। मधुमक्खी पालक फ्लो हाइव से प्रति फ्रेम लगभग 4.5 से लेकर 6.5 पाउंड तक शहद प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों, आपने देखा बिना हाथ लगाए शहद पाने की आधुनिक तकनीक के बारे में, जो एक मिसाल बन चुकी है और बहुत सारे देशों में इसका प्रयोग किया जा रहा है। लेकिन दोस्तों, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अवश्य कर दें। साथ ही साथ दोस्तों लाइक व शेयर भी करें। जय किसान दोस्तों।